الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عن أبي بكر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه. ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اور امام ترمذی رحمہ اللہ نے اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی اپنی سنن میں روایت کیا ہے. ترجمہ دیکھیں. صحابی رسول ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس کے تعلق سے یہ مناسب ہے کہ اللہ رب العالمین اسی دنیا میں اس کی سزا دے ڈالتا ہے اور ساتھ میں آخرت میں جو سزا باقی ہے وہ تو باقی ہے. اور یہ گناہ کون سے ہیں؟ مثل البغی, ظلم, اور دوسرا رشتوں کو کاٹنا. یہ پوری حدیث ہے. اس حدیث میں دو ایسے گناہ کا تذکرہ کیا گیا ہے جن کی سزا اسی دنیا میں گناہ کرنے والے کو لازمی طور پر ملتی ہے. انسانوں سے جو خطائیں ہوتی ہیں, جو گناہ ہوتی ہیں, بہت سارے ایسے گناہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے, اور بہت سارے ایسے گناہ ہیں کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ان گناہوں کی وجہ سے کوئی سزا نہیں دیتا لیکن مرنے کے بعد سزا ملے گی. لیکن دو پاپ ایسے ہیں, دو گناہ ایسے ہیں کہ ان کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں دیتا ہے. آخرت میں تو بھیانک سزا ہے لیکن دنیا میں بھی سزا لازمی طور پر دیتا ہے. پہلا گناہ کیا ہے جس کی سزا لازمی طور پر اس دنیا میں ملتی ہے؟ وہ ہے ظلم. مثل البغی, ظلم. بغی کی تفسیر میں علماء نے بہت ساری باتیں کہی ہیں. کچھ نے کہا اس میں تکبر بھی شامل ہے, کچھ نے کہا اس میں حکمہ سے بغاوت بھی شامل ہے, لیکن مشہور مفہوم اس کا یہی ہے, ظلم, کہ جو شخص ظلم کرتا ہے وہ صحیح سلامت دنیا سے نہیں جا سکتا ہے. دنیا میں بھی پٹے گا اللہ کے عذاب سے, اور آخرت میں جو بھیانک عذاب تیار ہے وہ تو ہے ہی اس کے لیے. تو کوئی بھی آدمی ظلم کرتے ہوئے یہ نہ سوچے کہ ہمیں اللہ نے طاقت دی ہے, ہمیں پیسہ دیا ہے تو ہم عدالتوں سے بچ جائیں گے, ہمیں کوئی سزا نہیں دے سکتا, یہ کوئی اپنے ذہن میں نہ لائے. کیونکہ اللہ نے یہ قانون بنا دیا ہے کہ کوئی ظلم کرے گا, اتیاچار کرے گا تو لازمی طور پر اللہ اس کو پیٹے گا اسی دنیا میں. یہ اور بات ہے کہ بہت سارے ظالم, ظلم کرنے والے پٹتے رہتے ہیں, اللہ کی مار پڑتی رہتی ہے اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ ہم سزا بھگت رہے ہیں, اس لیے اس خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ ہمارے ظلم کا کوئی برا نتیجہ ہمارے سامنے نہیں ہے, حالانکہ آ چکا ہوتا ہے لیکن اس بندے کو پتہ نہیں ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین جو سزائیں دیتا ہے اس کی بہت ساری شکلیں ہوتی ہیں. تو جب اللہ کی سزا آتی ہے, اللہ کا عذاب آتا ہے, تو عذاب بولتا نہیں ہے کہ تمہاری کن پاپوں کی سزا ہے. کہتے ہیں نا کہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی ہے, جب اللہ کی لاٹھی پڑتی ہے تو بولتی نہیں ہے یہ تیرے کس پاپ کی سزا ہے. آدمی پٹتا رہتا ہے, پٹتا رہتا ہے اور سوچتا ہے یہ ایکسیڈنٹ ہے, یہ کوئی حادثہ ہے, یہ کوئی اتفاقی چیز ہے. آپ دیکھیں کتنے بڑے بڑے لوگ جنہیں اللہ نے دولت دیا, پیسہ دیا, کتنا ظلم ڈھائے, غریبوں کو کتنا ستایا, کمزوروں پر کتنا اتیاچار کیا, لیکن آپ ان کی زندگی پڑھیں, دیکھیں تو آپ کو ان کی زندگی میں بہت سارے ایسے حادثے ملیں گے جو بہت بھیانک ہیں. آدمی سمجھتا ہے یہ سب نارمل ہو رہا ہے, اچانک ایسے ہو گیا. کبھی ہوتا بھی ہے, اس سے انکار نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کبھی آزماتا بھی ہے. ایک بندی کی کوئی غلطی نہیں ہوتی پھر بھی اللہ تعالیٰ اسے کچھ مصیبتیں دیتا ہے,
ताकि आजमाए कि देखे मेरे बंदा क्या कैसे सब्र करता है कि नहीं करता है। तो हकीकत में अगर हम किसी शख्स को मुसीबतों में देखें तो हमें ये फ़ैसला नहीं करना चाहिए कि ये इसके पापों की सज़ा है। नहीं, हम किसी एक का नाम लेके नहीं बोल सकते कि इस पर मुसीबत आई है तो अल्लाह ने अल्लाह का कहर टूटा है। ना, किसी का नाम लेके नहीं, लेकिन उमूमी तौर पर हम जहन में ये बात रखेंगे क्या कि अल्लाह ताला सज़ाएँ देता है, अल्लाह ताला आफतें नाजिल करता है जुल्म की वजह से भी। तो जो शख्स जुल्म करेगा लाजमी तौर पर इसी दुनिया में सज़ा पाएगा। उस सज़ा की शक्ल कुछ भी हो सकती है, किसी भी नौत की होती, लेकिन बच नहीं सकता, इतना याद रखें। इसलिए हमें इस ख़तरनाक जुर्म से अपने आप को मैं दूर रखना चाहिए, क्योंकि हम इस गुरूर में और इस गलतफहमी में, इस खुशफहमी में ना रहें कि हमारे पास पावर है हम बच जाएंगे। नहीं, नहीं बच पाएंगे हम, अल्लाह पीटेगा हमको। इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह क्या है? शिर्क। उसको कुरान ने क्या कहा? जुल्म कहा है। इन शिर्क ला जुल्मुन अज़ीम। शिर्क को अल्लाह जुल्म क्यों बोल रहा है? क्योंकि जुल्म फी नफ्से ही बहुत बड़ा पाप है। तो अब शिर्क की संगीनी को बतलाना था कि ये शिर्क कितना भयानक गुनाह है, तो उसको जुल्म कह दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन है, कोई पूछ नहीं सकता कि अल्लाह तू क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है। ला युसअलु अम्मा यफ़ल, कुरान की आयत है ना, कि अल्लाह जो कुछ करता है कोई अल्लाह से सवाल जवाब नहीं कर सकता। उसके बावजूद अल्लाह ताला, सही मुस्लिम की रवायत, अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्नी हरमतु ज़ुल्मा अलैया, कि मैंने जुल्म को अपने ऊपर हराम करके रखा है, मैंने अपने लिए हराम कर रखा है, मैं जुल्म नहीं करता, इसलिए ऐ मेरे बंदो तुम भी जुल्म ना करना। बहुत भयानक गुनाह है जुल्म। हत्ता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक आम उसूल है कि किसी मुशरिक की, किसी काफिर की दुआ अल्लाह नहीं सुनता है। अगर किसी ने शिर्क किया तो उसकी सारी इबादत बर्बाद हो जाती है। खुद नबी के बारे में कुरान ने कहा, लैन अशरकता लयहबतन अमलुका, अगर आपने शिर्क किया तो आपके सारे अमल बर्बाद। तो अगर हम दुआ करें, अल्लाह को पुकारें और हमारे साथ शिर्क हो तो अल्लाह हमारी पुकार नहीं सुनता है। ये अल्लाह का कायदा है, अल्लाह का कानून है, ये अल्लाह का उसूल है कि अगर मुशरिक अल्लाह को पुकारता है अल्लाह उसकी पुकार नहीं सुनता है। लेकिन लेकिन अगर जुल्म की बात आए, किसी इंसान पर जुल्म हुआ है और वो चाहे मुशरिक हो चाहे काफिर हो, उसने अल्लाह को पुकारा तो अल्लाह अपना कानून तोड़ के उसकी पुकार सुनता है। ये याद रखें कि अल्लाह का ये कानून है, ये ज़ाब्ता उसूल है कि अल्लाह मुशरिकों की दुआएं नहीं सुनता, मुशरिकों की पुकार नहीं सुनता। लेकिन अगर किसी पर जुल्म हुआ है, किसी पर सितम ढाया गया है, उसने अल्लाह को पुकारा तो अल्लाह डायरेक्ट उसकी बात रिसीव करता है, उसकी बात सुनता है, उसकी सपोर्ट में आता है, उसकी मदद में आता है। फिर जालिम का बड़ा बुरा हाल होता है। दूसरा गुनाह जो इस हदीस में जिक्र है, जिसकी सज़ा अल्लाह ताला इसी दुनिया में देता है, वो है क़तियतु रहम, यानी रिश्तों को काटना, रिश्तों को ख़त्म करना। अल्लाह ने हमें रिश्तों में बांधा। अल्लाह ताला चाहता तो हम सबको आदम अलैहिस्सलाम की तरह अलग अलग पैदा कर देता, कौन सी मुश्किल बात थी? अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह बगैर माँ बाप के मिलाप के पैदा कर सकता है सबको, बल्कि अल्लाह ने पैदा किया आदम अलैहिस्सलाम को, सबको ऐसे पैदा कर सकता। अल्लाह बगैर माँ के पैदा कर सकता, अल्लाह बगैर बाप के पैदा कर सकता, किसी तरह भी अल्लाह ताला पैदा करने पर कादिर है। लेकिन अल्लाह ने हमें एक सिस्टम में जोड़ा है, माँ बाप के मिलाप से सबकी पैदाइश की। मकसद ये है कि लोग रिश्तों में जुड़े रहें, एक दूसरे के काम आएँ, एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक हों। ये मकसद है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, ताकि लोग एक दूसरे से जुड़े रहें। तो अल्लाह ने इंसान को रिश्तों में बांटा है, कोई उसका बाप है, कोई उसकी माँ है, कोई उसका भाई है, कोई उसके उसकी बहन है, वगैरह वगैरह। इन रिश्तों से अपने आप को जो शख्स काटता है वो बहुत बड़ा गुनाह करता है। इसलिए ख़ुद को रिश्तों से नहीं काटना चाहिए। हमारे यहाँ देखिए हाल ये है कि भाई भाई लड़ जाता है, ख़ानदानों में लड़ाई हो जाती है, एक महीना नहीं हुआ शादी हुई लड़ाई शुरू हो जाती है। यानी रिश्तों की बुनियाद, रिश्ते जिसकी बुनियाद होती है उख़ुवत पर, जिसका मकसद होता है कि लोग जुड़ें, कि रिश्तों में आदमी बंधा तो अब एक दूसरे का साथ दे, एक दूसरे का सपोर्ट करे, एक दूसरे के काम आए। लेकिन उसके बजाय हम रिश्तों ही में रिश्तों ही को काटने पर लग जाएं और अपने रिश्तेदारों ही को नुकसान पहुँचाने पर लगे रहें, ये सोचें कि कोई गैर को फ़ायदा हो जाए लेकिन मेरे भाई को फ़ायदा ना हो, कोई गैर ऐश करे आराम करे हमें कोई, लेकिन हमारे घर में किसी को फ़ायदा ना हो, हमारी बहन को फ़ायदा ना हो, हमारे भाई को फ़ायदा ना हो,
हमारे चचा को फ़ायदा ना हो, हम अपने रिश्तेदारों की बर्बादियों की दुआएं करें, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। तो रिश्तों को नहीं काटना चाहिए। जो शख्स रिश्तों को काटेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी दुनिया में उसको सज़ा देगा। आजकल होता है हमारे यहाँ कि हमने अगर लड़कों की शादी कर दी या ख़ास तौर से बेटियों की शादी कर दी, तो अब समझते हैं कि हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं रहा। अब बेटी पर जो भी मुसीबत आती है, आफत आती है, वो किसका सरदर्द है? उसके शौहर का। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाप की मीरास में, जायदाद में बाकायदा बेटी का हिस्सा रखा है, और बसा औकात तो बेटी को 1/2 आधा मिलता है, यानी बाप की पूरी प्रॉपर्टी का आधा बेटी को जाता है, बाज़ हालत में, हमेशा नहीं, बाज़ हालत में। तो अल्लाह ने उसकी जायदाद में बाकायदा बेटी का हिस्सा दे के रखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आप पढ़ें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी कर दी अपनी बेटी की, और बेटी पर कोई भी आफत आती थी, कोई भी परेशानी आती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी। आपको घर में काम करना पड़ता था, अल्लाह के नबी के पास आए, कहा अल्लाह के नबी मुझे एक ग़ुलाम दे देते तो बड़ा अच्छा होता। अल्लाह के नबी ने माजरत किया। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी बेटी अस्मा रज़ी अल्लाह की शादी की ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला से। उनके घर में कुछ नहीं था खाने पीने का, वो बाहर जा जा के काम कर करके लकड़ियाँ ढो ढो के लाती थी, तो उनको बहुत परेशानी थी। तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने एक ग़ुलाम भेजा अपनी बेटी के लिए कि जाओ मेरी बेटी की देखभाल करो। तो ये रिश्तों की बात होती है कि आदमी नहीं कि एक कुछ दिनों के लिए रिश्तों का साथ दे, बाद में बिल्कुल उसको काट दे, फेंक दे, लाताल्लुक हो जाए, हरगिज़ नहीं। जो हमारे खूनी रिश्ते हैं, हमारी खूनी रिश्ते हैं, वो हमेशा हमारे साथ बाकी रहेंगे, हम उनसे अपने आप को काट नहीं सकते। तो रिश्तों को काटना एक बहुत बड़ा गुनाह है, और जो शख्स इस गुनाह का इर्तिकाब करता है, अल्लाह ताला इसी दुनिया में उसको सज़ा देता है। तो ये एक मुख्तसर हदीस थी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो गुनाह का जिक्र किया कि जो इन दोनों का इर्तिकाब करता है उसे अल्लाह ताला इसी दुनिया में भी सज़ा देता है, और मरने के बाद जो सज़ा है वो भी है, दोनों, यहाँ भी सज़ा और वहाँ भी सज़ा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इन गुनाहों से बचाए, और अल्लाह उसके रसूल के जो फरामीन हैं, जो अहकामात हैं, उन पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन।